मॉर्निंग गाइस, आज मैं आ चुका नया रिफ्रेश चैलेंज लेके। ये चैलेंज है पोला और मिनी पेप्सी ईटिंग चैलेंज। आप पेप्सी का साइज दे सकते हैं, इतनी बड़ी पेप्सी है। और पोले का साइज दिखाता हूँ। पोला ये है, 20 पोले मेरे पास है और 20 पोले मम्मी के पास है और 5 पेप्सी मिनी पेप्सी मेरे पास है एपी की, और 5 पेप्सी मम्मी के पास है। और ये पानी का गिलास है यहाँ पर साइड में रखा हुआ। तो स्टार्ट करते हैं चैलेंज बिना किसी देरी के। 3, 2, 1 गो। ध्यान रखना, गिर जाए तो आ गया था पैसे को। खोलनी पड़ रही है।
यहाँ देखो, यहाँ भी पूरा, और यहाँ देखो इतने बड़े स्पाइसी। पोले सब खत्म और मम्मी की एक पेप्सी और 3 पोले बचे हुए हैं। देखो अभी तो होप करता हूँ ये
वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक करना, कमेंट करना और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना। थैंक यू।